すごい今まで数多くの国でワールドオブダンスやゴットタレントや、すごい各地でパフォーマンスをしてきたと思うんですけど、インドでダンスをした時に何を感じましたか？インドの方々と踊った時にどう思いましたか？とにかくそのインドの方たちは、なんか本当に温かくて、私たちを本当に迎えてくれて、本当に一緒に踊ってるような感覚になれたし、本当に人の素晴らしさというか、人の良さを改めて感じました。When we went over to India to perform, we really felt the passion and the heartwarming people. We really felt welcomed being in India. So we really love dancing there, and we can't wait to go back. Yes. So Tukushi is a big star in Japan, and she does a lot of videos, she does a lot of ads, and today Tukushi is gonna be performing with Ru something for us. Ru, are you ready to do something for us? とつくしちゃん、今すごい日本でとても有名ですごいこう活躍されてて、今日はご出演ありがとうございます。で、今日は2人で一緒に踊っていただくと思うんですけども、準備はよろしいでしょうか？ Okay, Yes。 so here we go. I will hide everyone from here, including myself, and I will give them. Good. I don't know how it was looking because मेरे लिए थोड़ा रुक रहा था, तो आपके लिए भी थोड़ा रुक रहा था क्या भाइयों? के बराबर था आपके लिए? कुछ मेरे को कमेंट कीजिए, कोई बताइए. So Ru, how was it for you? Did you see it properly? Because for me, it was all blocking. すごい今の感じは練習されたんですか、今日？はい、練習しました。 Yes, they perform, they practice for, and they had a perfect performance. Okay, did you see it? Did you see it live? あ、生、ライブで見ましたか？ Yes, yes, I saw it. You It was, saw the performance? Okay, It was so it was perfect. Yeah. for me, it was all jittery, so maybe in the recording Oh, I will see it. yeah, it was very good. It went So smoothly. tell me, Ru, what are your future plans? What do you want to do in life? ルーさん、この後人生どうしていこうと思ってますか？たくさんのやっぱこういろんな国に回っていたりとか、あとはそうですね、ダンスでいろんな人にこうパワーとかを与えられ続けるような存在になりたいです。I want to keep performing all over the world to keep empowering other people through dance. That's her dream. Definitely, Ru and Tukuju, we will get you back to India. Maybe choreograph one of my film songs, and we will have Tukuju also doing one of the videos and music videos for us in ぜ India. ひ今度は私のミュージックビデオとか演出や振り付けをお願いしたいので、また戻ってきてください。本当にインド映画とかもすごくこう有名だったので、ぜひ機会があれば頑張りたいです。Yeah, so one of my biggest dreams was to be part of Bollywood movies and choreograph for Bollywood music videos. So this is a very good opportunity, and we love it. Thank you, Ru and Takushi. We love you too, and we will see you soon. Thank you for coming today on my FB Live. Thank you so Thank much. you. Thank you. Bye-bye. Okay, so.
होप आपको मजा आया होगा और हमारे यहाँ पर कोई आ रहा है हमारे यहाँ पर रीना अग्रवाल जी है रीना अग्रवाल जी वेलकम गीतु वर्मा जी है और राखी दुबे जी थैंक यू फॉर कमिंग रुचिका महाजन थैंक यू फॉर कमिंग दीपाली सर जी इट विल बी गुड टू सी देम इन बॉलीवुड यस दीपाली विल गेट देम संजीव वोरलाल शर्मा वाह रीना वाह क्या बात है शिंदे आर प्रणु या वी कैन सी परफेक्टली थैंक यू शिंदे ज्योति शर्मा जी थैंक यू फॉर कमिंग गीतू वर्मा राखी दुबे जी रीना अग्रवाल सो मैं इसके वापस आने वाला हूँ संदीप हेगड़े जी थैंक यू फॉर कमिंग और कविता गणेश अरे गणेश पतंगे मेरा नाम आधा अच्छा तो हमने एक चीज करना है हम जब लास्ट में गया था किरण कोटरियाल के शो में द कीको शो लाइव तब हमने एक डांस कॉम्पिटिशन रखा था जिसमें लोगों को पहचानना था कि हुक स्टेप कौन सा है और किस लाइनअप में आने वाला है तो हमने उसका एक विनर चूज किया था जिनका नाम है दिनीत रोहम कुछ लोगों को शायद मालूम नहीं हमने क्या परफॉर्म किया था तो आपके लिए एक बार फिर हम वो हुक स्टेप का क्लिप दिखाते हैं करंट लग जाए कमर की कुछ हरकत बढ़ जाए दर्द धमाका है ऐसा ये डांस थोड़ा मूड में आके कर सैडनेस को बुला के कर नया स्टेप तू बना के कर और हैप्पी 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 डांस दोनों हाथ उठा के कर जरा सा जुड़े आके कर तेरा स्टेप तू बना के कर और हैप्पी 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 वेलकम विनीत रोहम जी कैसे हो आप सर आई एम शिवरिंग थैंक यू सो मच सर फॉर दिस अपॉर्चुनिटी अरे विनीत आपने फर्स्ट थे आप जिन्होंने सारे हुक स्टेप के लाइनअप में दिए जवाब कैसे फील कर रहे हैं आप सर मैं स्पीचलेस हूं अभी तो क्योंकि आप मेरा मेरे लाइफ का सबसे बड़े इंस्पिरेशन हो आपके वजह से मैंने डांसिंग शुरू किया आई एम वर्किंग इन डांस एजुकेशन फील्ड मैं लोगों को डांस सिखाता हूँ मैं कैंप्स करवाता हूँ आपके वजह से मुझे वो इंस्पिरेशन मिला और इसके वजह से मैंने ये करियर लिया तो मेरे आजू बाजू के सब लोगों को मालूम है कि आप मेरे लिए क्या हो और मेरे को अभी मैंने बहुत प्रिपेयर किया था ये चीज के लिए लेकिन अभी मेरे दिमाग से सब जा रहा है थैंक यू सो मच दिनीत मुझे बहुत बहुत फक्र महसूस होता है क्योंकि हम जो भी सेलिब्रिटीज होते हैं वो फैंस के बिना कभी सेलिब्रिटीज नहीं होते फैंस ही उनको सेलिब्रिटीज बनाते हैं तो एक चीज कभी भी याद रखना चाहिए कि जो फैंस हैं वो ही आपको स्टार बनाते हैं और मेरे लिए मेरे फैंस बहुत प्यारे हैं बहुत कम है लेकिन बहुत अच्छे फैंस हैं मेरे जो मुझे बहुत प्यारे हैं आप डांस करते हैं खुद हाँ जी सर मैं डांस करता हूँ और मैं डांस सिखाता भी हूँ लास्ट 15 इयर्स से मैं एक डांस कैंप ऑर्गेनाइज करता हूँ जिसका नाम है अर्बन डांस वीक इंडिया का कैंप है जिसमें मैं इंटरनेशनल आर्टिस्ट के साथ कोलैबोरेशन करता हूँ लाइक पोलिटिक्स जाबोकीज किंजास मैं उनको यहाँ पे लेके आता हूँ और उनको डांस सिखाने लगाता हूँ बेसिकली वेरी गुड वेरी गुड तो हम लोग भी किसी दिन आएंगे आपके अर्बन में आप प्लीज ये हमारा विश है सर अर्बन डांस वीक में हम लोग भी आएंगे और आपसे मिलेंगे और फ्यूचर में आप क्या करना चाहते हैं फिल्म की कोरियोग्राफी करना चाहते हैं एक्ट करना चाहते हैं परफॉर्म करना चाहते हैं क्या करना चाहते हैं सब पहले ऐसा था मुझे आना था इंडस्ट्री में और काम करना था स्पेशली आपके साथ लेकिन आपके तक पहुंचना इतना बड़ा चीज है इतना डिफिकल्ट है इट्स लाइक वो गेम में होता है ना एंड में बॉस आता है लेकिन बहुत सारे लेवल्स क्रॉस करने होते हैं वैसा चीज है सर बहुत ट्राई किया पहले आपके पास आने का लेकिन नहीं हो पाया तो फाइनली फिर मैंने डांस एजुकेशन फील्ड में करियर करना चूज किया तो अभी मैं उसमें ही काम कर रहा हूँ और मैं अभी उसमें और आगे जाना चाहता हूँ बट डोंट वरी दिनीत हम काम करेंगे फॉर श्योर काम करेंगे और दिनीत जैसे जो भी है प्लीज हमें मैसेंजर में मैसेज भेजिए और प्लीज हमको बताइए कि आपको काम करना है एंड वी विल वर्क टूगेदर बिकॉज
अच्छे परफॉर्मर्स के साथ काम करना ही सबसे राइट थिंग है. सो ऑल द बेस्ट टू यू दिनित, आई विश यू ऑल द लक. आप लाइफ में आगे बढ़िए, बहुत अच्छा काम कीजिए. और एक चीज रिमेम्बर कीजिएगा कि क्वालिटी इज इम्पोर्टेंट, क्वांटिटी तो होलसेलर भी देता है कि नहीं? लव टू योर फैमिलीज, लव टू योर पीपल एट होम, एंड आई विल सी यू सून. थैंक यू सो मच. बाय बाय. सो ये थे हमारे दिनित रोहम. अब वापस आते हैं हमारे लोगों के पास. ये है तानिया सोनारकर, शांतनु. यस शांतनु, वेलकम. आई एम गेटिंग हिम. कुणाल मेसी सर, आप अभी अभी आपकी एल्बम सुन रहा था. लक्ष्मीगढ़ सिद्धार्थ निगम. यस सिद्धार्थ निगम, गोना कम वेरी सून. आपके हार्ट थ्रॉब है सिद्धार्थ निगम और सिद्धार्थ निगम अभी. तो लेडीज एंड जेंटलमैन, हम अब आपको बुलाने वाले हैं. अब जिस शख्स को बुलाने वाले हैं वो बहुत ही कड़क और बहुत ही खतरनाक परफॉर्मर है. इनके इनके बारे में जो सबसे बेस्ट चीज मुझे लगती है कि ये जो जिस तरह के कलाबाजी करते हैं वो इंडिया में वर्ल्ड क्लास है. मेरा एक प्लान है, वो मैं बाद में बताऊंगा किसी दिन, कि मैं सिद्धार्थ निगम के साथ क्या करना चाहता हूं आगे जाके लाइफ में. बट वो अगर हो गया तो आपको कुछ अलग देखने को मिलेगा. तो ये जो हमारे जो बंदे हैं, ये जो आ रहे हैं अब आपके सामने, ये बहुत ही कलाकार है और ये कुछ ऐसे दिखते हैं. यार मैं एक बात बता रहा हूँ, आप झलक में इतने कमाल थे, एंड द स्टंट्स दैट यू डू, मुझे नहीं लगता इंडिया में कोई इतना खूबसूरत करता है, और आप बहुत अच्छा करते. सर थैंक यू सो मच. बिना जिमनास्ट कर लेता हूँ. लेकिन सर आपको मैं एक चीज बताऊँ, जो मुझे डांस करने की इंस्पिरेशन मिली है वो मुझे आपसे मिली है. बिकॉज आई रिमेम्बर जब मैं फर्स्ट टाइम आया था एज अ गेस्ट, यू नो, विद फैजल, और मैंने परफॉर्म किया था, एंड आपने मुझे बोला था कि यू नो, आपको याद नहीं होगा बट मुझे अभी भी याद है कि कोई बात नहीं, बट यू नो, आप मुझे फर्स्ट टाइम देखा था डांस करते हुए, मैं अपनी कमर तक नहीं मूव कर पा रहा था. एंड जब मैं एज अ यू नो कॉम्पिटिटर आया था, कंटेस्टेंट बन के झलक निकला, जब मैं टॉप फोर तक गया था, जस्ट बिकॉज ऑफ your words ki I can do dance, because anybody can do dance. Siddharth, sirf passion hona zaruri hai, bas baki kisi ki baat nahi sunna. Passion yahan hoga na to sab kuch ho jayega, you know. Siddharth mujhe ye baat batao, abhi aap aage kya kar rahe ho? Abhi Aladdin chal raha hai aapka, bahut hot show, aage kya plans chal rahe hain aapke? Sir hamari jo industry hai usme bahut sari cheeze hain jo aap you know explore kar sakte hain. सो अलादीन तो मेरा चल रहा है, और मेरे फैंस जो हैं अलादीन के मुझे बहुत प्यार देते हैं, और मेरा शो यू नो सब टीवी का नंबर वन शो भी है. एंड अभी लॉकडाउन की वजह से शूट नहीं हो पा रहा है, बट सीजन 3 आगे प्लान है अलादीन का, कि जैसे ही लॉकडाउन खत्म होगा सीजन 3 की शूट करेंगे. एंड साथ ही साथ मैंने लॉकडाउन के चलते बॉर्न ब्रॉस, मैंने और मेरे बड़े भाई हैं, हमने रिकॉर्ड लेबल ओपन किया अपना, बॉर्न ब्रॉस रिकॉर्ड लेबल. और बहुत जल्द मैं खुद के फिटनेस ब्रांड के साथ भी आ रहा हूँ, अल्टोर इंडिया. Very good Siddharth. और कोई अगर आपको किसी फिल्म के डायरेक्टर की जरूरत हो वीडियो के लिए, तो हम हाजिर हैं आपके साथ, फ्री ऑफ कॉस्ट. तो वेट कर रहा हूं कब मैं आपके साथ फिल्म करूंगा जिसमें आप मुझे डायरेक्ट करेंगे. है कुछ पाइपलाइन में, कुछ है, मैं आपको बताता हूं इसके बारे में. तो मुझे एक बात बताइए, आप ये लॉकडाउन खुलेगा और आप शूटिंग करने वाले हो, लेकिन आज हमारे दर्शकों के लिए आप क्या करने वाले हो, कुछ खतरनाक कुछ करने वाले? सर आपके सामने मतलब परफॉर्म करने में थोड़ा सा मैं डर जाता हूँ, और जब डांस की बात आती है तो मैं बिल्कुल डर जाता हूँ. फिर ना वैसे बॉडी एकदम कोल्ड हो जाती है मेरी, कि हाउ विल आई परफॉर्म डांस इन फ्रंट ऑफ सर. बट आई विल डू माय फ्लिप्स. डन, लेट्स पार्टी, लेट्स हैव अ लुक. I'm gonna be the one to make you understand.
सर जिमनास्टिक मेरे लिए ऐसे भी गेम नहीं, इट्स माय पैशन जिमनास्टिक्स, बिकॉज व्हेन आई वाज 8 ईयर ओल्ड तब से मैं यू नो मेडल्स लाना शुरू कर दिया था, बिकॉज मैंने जब 5 साल का था तब से मैंने जिमनास्टिक ज्वाइन करी थी। उसके बाद मेरा एक ही ड्रीम था कि आई विल विन गोल्ड मेडल ओलंपिक्स। मैं भी फट से फट क्वेश्चन पूछने जा रहा हूँ। काफी काफी आपके कमेंट्स आए हैं और काफी लोग, अमित खिमानी बोल रहे हैं सुपर्ब सिद्धार्थ, रेणुका हेगड़े साठे बोल रही है वेरी कूल सिद्धार्थ, और काफी लोग ने काफी बहुत अच्छा किया था। और हम लोग कुछ करेंगे बिकॉज मेरा एक गाना हैप्पी डांस, जब एक बार लॉकडाउन खुलेगा तब हम उसमें भी कुछ करेंगे और भी कुछ करेंगे। आपके हैप्पी डांस झलक दिखला जाते हैं। क्या करें, फॉर्मेलिटी ऐसा था कि मुझे जाना था, बट थैंक यू सिद्धार्थ फॉर कमिंग एंड होपफुली द लॉकडाउन एंड होपफुली वी स्टार्ट मोदा विल मीट एंड आई थैंक डीएम चैलेंज। और एक काम जरूर करना, सारे इंडियन फॉर्म्स ऑफ डांसिंग वो करते रहना, बिकॉज़ उससे है ना एक ओवरऑल फील आता है डांसिंग में, भले कुछ भी हो, फोक हो, कैसा भी हो, इंडियन फॉर्म्स भी करते रहना, बिकॉज़ वेस्टर्न फॉर्म्स हम करते ही हैं बाय डिफॉल्ट, लेकिन इंडियन फॉर्म्स से आपका जो डांसिंग है वो स्ट्रांग होगा, थोड़े फेस पे थोड़ी कलाकारी आएगी, थोड़े बॉडी में थोड़ा लचक आएगा। सो सी यू सून एंड थैंक यू फॉर कमिंग, गॉड ब्लेस यू फॉर योर फ्यूचर प्रोस्पेक्ट्स प्रोजेक्ट्स। थैंक यू, लवली टॉकिंग टू यू आफ्टर अ वेरी लॉन्ग टाइम एंड सी यू वेरी सून सर, थैंक यू सो मच। आई लव यू सिद्धार्थ, टेक केयर सिद्धार्थ। तो ये थे हमारे सिद्धार्थ निगम साहब। सो देखें और कौन आया है, अमित कुमार रोहलन फैबुलस, ज्ञानवी आर्या, बीजल शाह ऑल्सो कॉल्ड अवनीत, और सोफू सोजू, ओके जी, लक्ष्मी गर्ग, सिद्धार्थ प्लीज मत जाओ। हाँ सिद्धार्थ जी को भी जाना तो होगा क्योंकि उनको रिक्वेस्ट करके हमने बुलाया है, तो इतना भी जूस निकालना अच्छी बात नहीं। और कौन है हमारे पास, सौरभ कश्यप फैन नंबर 1, लव यू जी, थैंक यू बाबा, और उज्जवल ज्योति बोरा मैं हूं। तो एक काम किया जाए, उज्जवल ज्योति बोरा को लिया जाए क्योंकि वो हमारे बहुत ही पुराने वफादार दोस्त है हमारे प्यारे, प्लीज उज्जवल ज्योति जी को लीजिए स्क्रीन पर, हमारे एडमिन जो भी हमारे दोस्त हैं। रॉबिन कुमार सर यू आर अमेजिंग, थैंक यू रॉबिन कुमार। रुचिका महाजन जी योर डांस बहुत फास्ट जा रहा है, फटाफट जा रहा है, लेकिन मैं आ रहा हूं। मोंटी कुलदीप सिंह थैंक यू, मैक्स अंशु बिग फन सर बिग फन, यस यरा मासो रोहंत यू आर लुकिंग गुड सर, थैंक यू रोहन। मयंक गुप्ता शुभम रे सर सिद्धार्थ निगम को फिल्म में लो, हाँ ऐसा कुछ गोची तो मैं कर रहा हूं, होपफुली हो जाएगा। आपका हैप्पी डांस बिग फैन मयंक गुप्ता, थैंक यू मयंक, थैंक यू। संकेत करंबालकर सर आप क्या नया डांस वीडियो लेकर आ रहे हैं, आ रहे हैं जैसे लॉकडाउन खुलेगा पहले हैप्पी डांस करूंगा और बहुत अच्छे से करेंगे वो, आप देखना मैं दीवाना के बाद। विक्की इंडिया हाय सर, हाय विक्की इंडिया। ज्ञानवी आर्या सिद्धार्थ सिद्धार्थ से बात करनी है, ओहो सिद्धार्थ से बात करनी है तो आप सिद्धार्थ को कॉल कीजिए। अनुराग मोहता लवली, अरे यू आर ऑल्सो लवली।
एंड कौन है हमारे कोरियोग्राफर रॉकी मैं दीवाना यू स्टिल लुक सो हैंडसम अभी क्या करे पारसी मेरी मम्मी पारसी है ना तो आधा मैं जवान ही रहूंगा लाइफ लॉन्ग जवान रहूंगा साइमा अख्तर हे जी हाय साइमा फ्रॉम दुबई हाउ आर यू साइमा और ये है जे एम रस्तोगी सेव द लाइफ यस आई एम सेविंग द लाइफ शिंदे आर प्राणु बेस्ट लक फॉर फ्यूचर अमित कुमार रोलन हैप्पी डांस गीतू वर्मा सर प्लीज वी वांट अभिलाष पता नायक हाँ हाँ और थोड़े हमारे गेस्ट आने वाले हैं अब रास्ते पे होंगे दे विल बी कमिंग सून सब आएंगे शांतनु जी भी आएंगे और सब आएंगे सिमरन शर्मा सर प्लीज से हाय निकिता मैं अपनी फ्रेंड के आईडी से आई हूं जस्ट टू सी यू बिकॉज आई एम नॉट एन एफबी सिमरन शर्मा जी आप प्लीज एक एफबी पे अकाउंट खोलिए मेरे लिए खास ओनली मेरे लिए करण जोशी सर यू आर बेस्ट कोरियोग्राफर इंडस्ट्री मैं बोल बोल के थक गया हूं लेकिन लोगों को महंगे कोरियोग्राफर चाहिए नहीं मैं क्या करूं रीना अग्रवाल जी जी आई लव यू रीना लक्ष्मी गर्ग सिद्धार्थ निगम इज माय इंस्पिरेशन माय नेम इज लवी गर्ग प्लीज से माय नेम आई टुक योर नेम सिद्धार्थ निगम बहुत जन के इंस्पिरेशन है और अमित कुमार रोलन मी तन्नू चत्तू मी तन्नू वृंदा शंकर सेठ हाय जी जी वृंदा हमारे ऑन क्यू की कलाकार है और बहुत ही टैलेंटेड है बंदी शशिराज पुरुषोत्तम कोटियन जिंदगी सॉन्ग सर गुम सुम अकेली जिंदगी जिंदगी क्या तेरा रूप है जिंदगी जिंदगी क्या तेरा रूप है तू कभी छाव है और कभी धूप है ओए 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 जिंदगी जिंदगी यूहू किसले झा हाय मिस्टर गणेश जोविता डिसोजा हाय सर सुयोग शिशुपाल यू आर आर इंस्पिरेशन अमित कुमार सर मी स्मॉल विलेज हेलो सर मी स्मॉल विलेज कोई अजीत कुमार क्या बोल रहे हैं आप यू आर फ्रॉम स्मॉल विलेज यस उत्कर्ष कौशिक लव फ्रॉम अर्थ अरे तो क्या मैं मार्स पे बैठा हूं उत्कर्ष आई लव यू टू आकाश सिंह मैं दीवाना शुड बी इन मूवीज यस मैं दीवाना मेरे ही फिल्म में डालूंगा जब मैं डायरेक्ट करूंगा उसके लिए एक अच्छा सा परफॉर्मर देखना पड़ेगा मॉन्टी कुलदीप सिंह सर प्लीज टेल अस हाउ यू मेक योर कारीगर स्टेप्स एंड योर मास्टरपीस ऑफ कोरियोग्राफी मॉन्टी मैं क्या करता हूं मैं ना गाने को पहले सुन के ये डिसाइड करता हूं कि मुझे पब्लिक को देना क्या क्योंकि स्टेप्स सिर्फ स्टेप्स से भर देना गाना दैट इज नॉट द राइट वे टू कोरियोग्राफ बिकॉज वो किसी को याद ही नहीं रहेगा आप अगर एक एक्सपीरियंस दोगे तो वो एक्सपीरियंस याद रहेगा आप कोई भी मेरा गाना लीजिए एक एक्सपीरियंस की बात होती है कुछ एक अलग सोचिए यू हैव टू थिंक ओवरऑल सिर्फ स्टेप्स नहीं उसके साथ वो आदमी कैसा दिखेगा उसका बैकग्राउंड कैसे होगा म्यूजिक में आपको क्या बोलना है क्योंकि आजकल क्या कर रहे हैं लोग यूट्यूब देख रहे हैं ये देख रहे हैं वो देख रहे हैं और 2700 स्टेप डाल रहे हैं क्योंकि कितना फास्ट आदमी डांस करे वो बेस्ट डांसर वैसा नहीं है जो फास्ट डांस करेगा वो डांसर ही रहेगा जो अच्छे से डांस करेगा वो स्टार बनेगा तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है गाना को सुनिए उसके अंदर कुछ एक खूबी ढूंढिए कुछ एक पकड़ ढूंढिए कुछ एक नुएंस ढूंढिए और गाने के लिरिक्स गाने के ट्यून के साथ फ्लो कीजिए एंड डोंट जस्ट गो फॉर 50 स्टेप्स एंड 100 स्टेप्स गो फॉर अ फील आप प्यार से कुछ बोलोगे जैसे पुराने जमाने में भी अगर आप देखो तो गाने होते थे बहुत प्यारे प्यारे स्टेप्स होते थे बहुत अच्छे लगते थे अभी भी वो जरूरी है बिकॉज हम इंडियन ऑडियंस है अगर जो डांसर्स को करना है वो अगर एक्टर्स करेंगे तो फायदा नहीं है दैट्स व्हाई दे आर एक्टर्स एंड दैट्स व्हाई दे आर डांसर्स दोनों अलग है तो जब आप एक्टर के लिए करो तब बहुत ही नजाकत से करो एक एक्सपीरियंस दो लोगों को याद रहना चाहिए कि ऐसा कुछ किया था और देखना मोस्ट ऑफ द सॉन्ग्स दैट पीपल रिमेंबर दे रिमेंबर फॉर द सिंप्लिसिटी नॉट फॉर द कॉम्प्लेक्स 1600 मूव्स सो प्लीज रिमेंबर गाइज सो सूरज करांडे जी क्या बोल रहे हैं कहां गए अरे फट से ऊपर चले गए ज्ञान भी आर्या सिद्धार्थ निगम का मोबाइल नंबर दे दो बात करनी है सिद्धार्थ निगम का मोबाइल नंबर मैं क्यों दू आप सिद्धार्थ निगम की मम्मी से लीजिए दीपा भट्ट हाय दीपा कैसी हो रॉबिन कुमार सर मैं दीवाना इससे रिलेटेड कुछ शेयर कीजिएगा अच्छा मैं दीवाना से रिलेटेड मैं दीवाना जो है वो मेरा पहला सॉन्ग जो था मैंने रिकॉर्ड किया और मुझे ऐसा लगा कि यार
जब एक स्मॉल टाउन से एक आदमी आता है और वो एक हार्ड टू गेट लड़की को पाने की कोशिश करता है, तो उसके बारे में करेंगे तो काफी लोगों से रिलेट करेगा, बिकॉज इंडिया में आधे से ज्यादा तो स्मॉल टाउन से ही आते हैं। तो मैंने मैं दीवाना उससे प्लान किया। आपको एक अच्छी बात बताता हूँ कि जो हम जब कर रहे थे कास्टिंग, तो जो रेशमा जी जो थी, जो उस टाइम की सबसे बड़ी मॉडल, आज भी काफी बहुत बड़ी को, मतलब है ना, मैनेजर है, उन्होंने मुझे दीपिका पाडुकोण पाडुकोण जी का भी पिक्चर दिखाया था और मैं देख के डर गया। मैंने बोला मैं इनको लूंगा तो मुझे कौन देखेगा। तो फाइनली मुझे ऐसी लड़की चाहिए थी जो ऐसा लगे कि यहाँ की नहीं है, इंडिया के बाहर की है, तो ऐसा लगेगा कि भाई अपना इंडियन ने कोई बाहर की लड़की को पटाया है। तो मैं दीवाना वैसे बना, हालांकि सब देख के बोलते कि मैं दीवानी की जो मॉडल है ना वो सुनैना जैसी दिखती है आपकी बीवी जैसी, वैसा नहीं है, सुनैना पहले आई, मॉडल बाद में। राहुल शॉ बिग फैन सर, थैंक यू राहुल। विनीत अमे सर, हेलो सर। अपर्णा गोयल, गुड शो, थैंक यू अपर्णा। प्रीति शेट्टी, वी लव यू अन्ना। प्रीति आई लव यू टू। प्रीति शेट्टी आप वही तो नहीं हो, मेरी कजिन फ्रॉम मैंगलोर। किशोर हेगड़े, मेरा भाई भी आया है, भैया लॉकडाउन खुलते ही आना, गले मिलेंगे। अखिलेश खांडेकर, हेलो सर, यू आर माय फेवरेट, थैंक यू। अविनाश पांडे, मैं दीवाना इज स्टिल वन ऑफ द बेस्ट म्यूजिक वीडियो सो फार। यस अविनाश, आई क्रिएटेड मैं दीवाना जस्ट फॉर द सिंपल रीजन कि यार उसको ऐसा मॉन्यूमेंट बनाने का था। मैं उसके बजट में 3 म्यूजिक वीडियो शूट कर सकता था, लेकिन मैंने बोला नहीं, हम एक शूट करेंगे, अच्छे से शूट करेंगे, उसका एक रिमिक्स भी बनाएंगे और उसको ऐसा छोड़ जाएंगे कि भाई पब्लिक झेलो, अभी तुम लोग इसको बीट करने की कोशिश करो। सृष्टि गुप्ता, हेलो, हेलो टू यू। हैप्पी सिंह, गुड नाइट, अभी रात नहीं हुआ है, 10:30, साढ़े क्या, 7:30 ही हुए यार। लक्ष्मी गर्ग, टू सेड की मॉम का नंबर, सेड की मॉम का नंबर, तू आप पीछे ही पड़े हो मेरे यार, नहीं दूंगा। अविनाश पांडे, लॉट्स ऑफ लव सर, थैंक यू अविनाश। स्वाति राजीव गुप्ता, शिंदे आर प्राणु, उत्कर्ष कौशिक, गणेश पाटिल, गणेश को गणेश का सलाम। प्रशांत शेट्टी, शेट्र नमस्कार, मी दीवाना लाइन्स प्लीज। मैं दीवाना हूँ, मैं दीवाना, ऐसे जाने ना दूंगा जाना, यू न हमसे नजरें चुराना, होगा हमसे ही दिल लगाना। शैली शेट्टी, हेलो सर, वुड लव टू सी यू परफॉर्म वंस अगेन, प्लीज मेक अ न्यू म्यूजिक वीडियो, इट वुड बी रियली रिफ्रेशिंग। यस शैली शेट्टी, आई एम वर्किंग ऑन इट, एंड हैप्पी डांस होगा वो, और हम कुछ करा कलाकारी करेंगे उसमें। सोनू यादव, मानस श्रीवास्तव, नूर नौशाद, थैंक यू नूर, डियर बिग फैन ऑफ योर्स, थैंक यू। बिपिन भानुशाले, सो लेडीज एंड जेंटलमैन, इट्स टाइम टू कॉल अप माय नेक्स्ट गेस्ट, एंड माय नेक्स्ट गेस्ट इज अ स्टनर, शी इज one of the most flexible dancers I've seen so far, और वो अपने toes से अपने face को caress करती, वो भी ऐसे पीछे से, जो मैंने आज तक किसी को करते हुए नहीं देखा। And Jennifer Lopez भी बोलती है कि boss, how did you do that? किसी को believe नहीं होता, but she is pretty, she is brilliant, she is cute, she is going to become a singer soon, and she's come to India, she's performed with us, and she's done a brilliant job, she's danced with Hrithik Roshan, and I am going to show you who she is. Brace yourself. Hi, Diana. How are you? I am doing fine. So how are you doing? Tell me. I'm doing really good. I'm super excited to be here. Thank you so much for having me. So Diana, you're from Florida. Yes. And how is the lockdown in Florida? It's been pretty crazy. I mean, I normally travel from here in LA because I do a lot of work over in LA, but I've been stuck at home, which is actually pretty great because we're having a lot of family time. And it's been crazy in the outside world. Everything has changed so much for everybody during this whole COVID situation. But
I'm really grateful. The whole family's healthy. We're all good and very happy. So, Diana, tell me, what is a normal day like? What do you do in the lockdown? In America, in lockdown, how is a normal day? Okay, so I do a lot in a day. I like to keep myself busy. And I think this whole lockdown situation is a great way for me to stay productive and work on my craft. So in the mornings, I'll do a really good like workout and get my heart pumping. And then I like to do a lot of dance classes throughout the day. So I'll do contemporary technique classes. I'll do ballet. I'll do hip hop. And then, of course, I always balance out my day. So I have to make some time to do some schoolwork because we're still doing all our work through our computers. And then just some family time, and on the weekends we watch movies together, but anything to keep me busy, basically. So Diana, tell me something. When you come here, we don't see talent like yours here, but in America, I think that's really tough. So how do you manage the competition? There are so many brilliant dancers in USA. Yes, there really is. So many amazing dancers everywhere around the world. But what I like to tell myself is it's not a competition against everybody else. It's more of a challenge. It's more like a competition against yourself to improve yourself and to get better than you were yesterday. And also just working hard. There's always people that I look up to, but I never try and compare myself to all these people. I try and work towards that goal, and I like to make goals for myself. But overall, just working hard and trying to get better and better, because the overall goal for me is to learn something new and to be better than I was yesterday. Yes, well said. And how did you feel when you came to India, when you saw the Indian dancers? What do you feel about the Indian dancing in the field? Beautiful. So beautiful. I love with the Indian culture. I remember when I went, we went to all the little stores in the street, and it was just so much fun, and it was so beautiful. All the dancing, and I love the hand movements that they do. It's so beautiful. I wish I could learn. Someone's gonna have to teach me. You're gonna have to teach me some moves soon. Yes. So I believe that you're doing your music videos now. You're going to sing now for an album. Yes, I'm working, especially through this COVID, I'm working a lot on my music. So I have two songs that are ready to release, and then I've been writing a lot of music, so hopefully everybody gets to hear that soon. It's just been so crazy, like I said, so everything kind of had to go on hold because of this whole situation. So when you're done recording, please send me your songs. What I'll do is I'll Indianize those songs, and maybe you can shoot a video. Come down to India. Yes, I would love to. Yes, please. Okay, so Diana, our guests here, our fans here, our friends here are asking for you to do something for us today. So can you do something for us? Of course, I would love to. And remember, I love the step where you touch your toes to your face. Can we see that too, please? I will do that for you. So ladies and gentlemen, let us see Diana. Oh, jaane mare. ख्वाहिशों की गुजारिश है ये लेके जाए वहां तुझको तेरा दीवाना प्यार हो बस जा उस पल के परे अपना जहां चुने कानों एक आशिया खुले जाने मधम मधम चांदनी के तले खाने बाहे लहरों पे चले Wow, Diana, that was beautiful. Wow. Hope sab log ne dekha hai ye, and she is one of a kind. And thank you so much. Diana, thank you for coming live today with us.
And all the best for all the future projects that you have. And we will work soon. And I have a music video, which is called Happy Dance. And I want you to be a part of that too. So, yeah, so we will see you soon. And till then, take care. Give my love to mom and dad. And I will love you. I'm sending all my love, all my health, and all my positive. Beautiful, amazing, and sending all my love. Thank you, Diana. Love you too. And love you. Bye. Bye. So that was Diana Pombo from Florida. Aur wapas aate Pankaj Sharma ji. Hi, sir. In this pandemic, क्या है पीरियड का मोटिवेशन होगी सभी परफॉर्मर्स एंड कोरियोग्राफर्स के लिए बिकॉज योर रीजन फॉर मेनी डांसर्स जो डांस करते हैं मैं दीवाना के बाद और थोड़ा कष्ट तो उठाना पड़ेगा तो और कौन है रोहित मोरे लव यू सर आई लव यू टू विकल्प माथुर हम कलाकार हैं हम सब कर सकते हैं सो अब टाइम हो गया है हमारे अगले गेस्ट को बुलाने का वो मुझे अपने यंगर डेज की रिमाइंड कर लंबे बाल क्यूट स्माइल सीरियसली टैलेंटेड और बस क्या बताऊं आप उसको जानते हो आप उनको जानते हो बहुत बड़ा हार्ट थ्रॉब है सब लड़कियां उसके पीछे पागल है और हम उनको वीडियो से उनका स्वागत करेंगे ये लीजिए कैसे हो बस बढ़िया सर अभी आपका सेशन सुन रहा था बहुत मजा आया मेरे को तो तुम इतने सिंपल कैसे हो यार तुम ऐसे सिंपल सा कैसे सिंपल से रहते हो क्यों ऐसा पता नहीं सर ऐसा ही है बचपन से ऐसा रहो तो बेटा से अच्छा है क्योंकि जब आप सिंपल रहते हो तो फिर यार गिरने का टेंशन नहीं सिंपल ही हम लोग लाइफ में तो शांतनु मुझे एक बात बताओ देखिए आपने झलक दिखला जा किया मैं जज कर रहा था आप डांस कर रहे थे भाई ट्रॉफी को अभी भी आप कॉम्पीट करते हैं जैसे आप कॉम्पीट करते थे यू गो फॉर कॉम्पिटिशन Yes, actually, sir. With true, I generally try and do it because international platforms mein bahut cheeze seekhne ko milti hai. It's just not about winning or participation. I'm not going to say ki matlab easy nahi hota, aisa nahi hai. Utni mehnat hoti hai because I want to be close to dance as well. So, main koshish karta hoon ki is tarike se ek to like you know, India mein jo dance ko jis tarike se dekha jata hai, you know, it's like ho gaya to theek, nahi hua to nahi. But I want to. We all actually, Desi Hoppers, we want to create that feeling ki hum bhi wahan par international jaakar compete kar sakte hain. So I'm very proud about the fact that you know Desi Hoppers were the first crew to represent India and then won for the country. So yeah, I mean, no, Shantanu, we are all proud of you. आपने बहुत बहुत नाम रोशन किया है आपने और Desi Hoppers ने. उनमें से काफी लोग मेरे साथ भी काम कर चुके. Yes. कुछ बोलना चाहते थे. क्या क्या बोलना चाहते हैं? बहुत कम लोगों ने जो है हम लोगों को अप्रिशिएट किया बट आफ्टर यू मेंशन की सर आपने हम लोगों को मेंशन किया था तो इट वाज अ वेरी बिग थिंग फॉर अस बिकॉज़ इट्स जस्ट नॉट बिकॉज़ मैं तो फिर भी टीवी में दिखता हूं बट बाकी लोग इट वाज अ वेरी बिग थिंग फॉर देम एंड यू नो यू अप्रिशिएटिंग द फैक्ट कि पूरी टीम गई थी एंड ये हुआ था सो इट वाज बिग ऑनर फॉर अस कमिंग फ्रॉम यू सर सो थैंक यू तो शांतनु जी व्हाट आई बिलीव इन के देखो काम सब करते हैं पैसे सब बनाते हैं जितना नसीब में लिखा होगा उतना पैसा बना लोगे उतना काम कर लोगे लेकिन हमें जो टैलेंट दिया है वो टैलेंट से हम एक मार्क अगर छोड़ जाएं तो हमारे जाने के बाद हमको लोग याद रखेंगे एंड दैट इज व्हाट आई ट्राई टू डू एंड दैट इज व्हाट यू आर डूइंग एंड दैट इज व्हाट अ फ्यू अदर गाइस आर डूइंग एंड रियली हैप्पी विद आप लोग जो कर रहे हो एंड थोड़ा यार एक अपना झंडा गाड़ के जाएं तो मजा है बिल्कुल सर सो शांतनु आप अभी आपने चैनल वी के लिए दिल दोस्ती डांस किया एंड नाउ यू आर मूविंग टुवर्ड्स एक्टिंग सो एक्टिंग आपको इजीली आती है कि आपको क्लासेस लेना पड़ता है कि आप वैसे ही एक्टर हो
ये ख्याल से, मेरे ख्याल से आप भी मानते होंगे सर कि जो डांसिंग करता है कहीं ना कहीं उसमें एक वो एक्सप्रेशन, बिकॉज़ ऑफ द एक्सप्रेशन इट कम्स नेचुरली टू अस एक्टिंग. एंड मैंने ऐसे कोई ट्रेनिंग नहीं लिया सर, बट माय टीम जो फर्स्ट शो जिसका आपने मेंशन किया सर, दिल दोस्ती डांस, वो उसमें इतनी अच्छी ट्रेनिंग मिली हम लोगों को कि बाय डिफॉल्ट ऑब्जर्व कर करके यू नो लोगों को देखकर, सीनियर एक्टर्स को देखकर परफॉर्म करते हुए, उन लोग से इतना सब ऑब्जर्व किया, सो बाय डिफॉल्ट इट हैज कम नेचुरली टू मी. आई डिडंट डू एनी काइंड ऑफ ट्रेनिंग एज सच, एंड आई एंजॉय, मतलब जिस तरीके से मैं डांसिंग एंजॉय करता हूं, आई एंजॉय एक्टिंग एज वेल. सो इट्स नॉट दैट कि मुझे सिर्फ यही करना है, मुझे वही करना. आई ट्राई टू जितना हो सके अपने तरफ से बैलेंस करने की कोशिश करता हूं सर. नहीं नहीं बहुत अच्छा है और करना भी चाहिए, क्योंकि हम जो टैलेंट दिया है वो किसी रीजन से दिया है ना, नहीं तो हम भी डांस नहीं कर पाते, हम भी एक्ट कर पाते. तो प्लीज कीप डूइंग. एंड एक चीज मेरा टिप है कि आप हरदम ऐसा कुछ करने की कोशिश कीजिए जो किसी ने ना किया हो, भले वो डांस में हो, भले वो एक्टिंग में हो, भले वो कपड़ों में हो, भले वो किसी भी चीज में हो, कुछ करो, क्योंकि वही चीज डिफरेंट होती है, वही चीज लोगों को याद रहता है. और मैं ये माइकल जैक्सन से सीखा हूं, क्योंकि वो जब कपड़े पहनते थे तो कुछ अतरंगी लगते थे, और वो कुछ करते थे तो कुछ नया करते थे, जो वीडियो बनाते थे इतना बड़ा बनाते थे. तो आई थिंक दैट इज वॉट यू कैन डू, वी ऑल गाइज कैन डू एंड वी शुड डू. सो हमने हैप्पी डांस किया था जब हम झलक में थे, तो उस टाइम पे हमको बहुत बार किया, आपके लिए तो बहुत बार करना पड़ा मुझे हैप्पी डांस. सो आज एक हैप्पी डांस का वर्जन हमारे जो यहाँ फैंस आए हैं वो चाहते हैं कि आप एक हैप्पी डांस का हमको वर्जन करके दिखाएं. यस सर, बिल्कुल बिल्कुल, आ जाओ. सो सब दिल थाम कर रेडी हो जाइए. यस सर, तो मैं I wanna tell you, baby, about the mere dil wali. Your dance is unique, but it's a kili rali. Dance is aisa ke nasha chadh jaaye, jo bhi kare karta reh jaaye, kar thithmata hai aisa ye dance. Dono haath utha ke kar happy dance, har swag mein aake kar happy dance. बहुत ही हैप्पी वाला फील था, बहुत ही हैप्पी इसमें nuances थे. वेरी नाइस, थैंक यू फॉर डूइंग दैट फॉर अस. सो शांतनु बताइए आगे और क्या प्लान करेंगे आप, क्या कर रहे हैं फ्यूचर, व्हाट आर योर फ्यूचर प्लान्स? फ्यूचर प्लान्स जो प्लान बना के रखा था लॉकडाउन की वजह से सब पाइपलाइन में चला गया प्लान. सो जस्ट वेटिंग फॉर एवरीथिंग टू गेट बैक टू नॉर्मल एंड देन विल बी एबल टू टेल मोर अबाउट व्हाट एग्जैक्टली क्या चल रहा है, क्या नहीं हो रहा है. सो या बट एक चीज है, वुड लव एंड वुड वॉन्ट, और क्या क्या एडजेक्टिव्स अभी ध्यान नहीं आ रहे, बट with you sir, मतलब आपके साथ काम करना है, चाहे वो कुछ भी छोटा मोटा कुछ भी हो, would love to and would I really want to and I like I pray that someday that happens. It will happen Shantanu, क्योंकि आपको मालूम है मैं एक बार किसी को समझ लेता हूँ तो फिर मैं लिख के रखता हूँ डायरी में, और वो चीज होती है मेरे साथ, और मैंने सोचा हुआ है एंड हमने बात भी की है, छोटी मोटी बात भी की है, बट होगा और लॉकडाउन खुलेगा. We'll start again and please keep doing the work that you're doing and keep making all of us proud and keep making your parents proud and smile barkarar rahiye bhale takleef ho chuki hai, smile aapka mind blowing hai aur wahi aapko sabse best cheez hai. To jaate jaate kuch kehna chahenge aaj ye fans se aap? Sabse pehle to main sir aapse kehna chahunga, we all are all dancers fraternity or all the actors who really admire you sir, we are waiting for your directorial debut sir, because hame pata hai ki aap jaisa soch rakhte ho wo bahut kam log soch rakhte hain, and we are really very very much looking forward for that. And thank you so much for this is chatting with me. Jhalak ke kaafi baad abhi dekh raha hu main aapko, so it's so good to see you back on social media and being active now sir, so thank you for doing that. And for all the people who joined, thank you so much guys for tuning in. It was lovely having chote mote jo questions aap log ki taraf se aaye, sir ne mujhse pucha,
So and the way you're conducting, sir, the whole live, it's awesome. It's totally entertaining, sir. तुम बिलीव नहीं करोगे, तुमने बोला गुड टू सी यू बैक ऑन सोशल मीडिया. मैं एक्चुअली सोशल मीडिया में हुई नहीं. मुझे ऐसा लगता है कि यार जब हम कुछ करते ही नहीं है तो फिर क्या रोज बोलना कि मैं कॉफी पी रहा हूँ, मैं दूध पी रहा हूँ, मेरी बॉडी देखो, मेरा बाल देखो. मुझे थोड़ा ऑकवर्ड सा लगता है. लेकिन यार ये सच्चाई है कि अगर आप सोशल मीडिया में आपको रहना है तो आपको डेली कुछ ना कुछ डालते रहना पड़ेगा. वो भले आपका डॉगी को डॉक्टर के पास लेके जा रहे हो, या आपके छतरी से पानी गिर रहा है, या आपके एसी काम नहीं कर रहा है, कुत्ता को डालना पड़ेगा. बट यार मैं वैसा प्रोग्राम नहीं हूँ, क्योंकि हमारे टाइम में यूट्यूब नहीं था यार. हमारे टाइम में जब मेहदीवाना आया, एक्चुअली अगर आप मेहदीवाना के व्यूज देखो तो बहुत कम है, क्योंकि मेहदीवाना दिन में 25 बार चैनल बी पे चलता था. उस टाइम पे चैनल बी होता था 25 बार, और पब्लिक बोल के फिर एमटीवी को रियलाइज हुआ कि भाई मेहदीवाना हमारे पास नहीं है. तो मेहदीवाना जब हमने लाइव किया इमीज में, लाइव मैंने जिंदगी परफॉर्म किया, तो एमटीवी ने उन्नस निकाला मेहदीवाना का, वहां पर मेहदीवाना चैनल बी में, और एमटीवी ने जिंदगी को डाला और जिंदगी को हैमर करना शुरू किया. तो एक साइड पे मेहदीवाना, एक साइड पे जिंदगी. तो हम लोग उस टाइम से है जब टीवी से चलते थे, और होर्डिंग लग गई तो लोगों को मालूम पड़ता था भाई ये कोई आया है, कोई एल्बम किया है. बट या सोशल मीडिया के लिए थोड़ा अपने आप को आप लोग से सीखना पड़ेगा. थोड़ा आप लोग के देखता हूँ मैं फॉलोअर्स, और मेरे फॉलोअर देखता हूँ मेरे कहाँ गए, तो मेरे सारे बुजुर्ग हो गए, तो मुझे नया नए गाने करने पड़ेंगे. मेरे दो छोटे बेटे, मेरे को उनके फैंस खींचने पड़ेंगे, तो मैं उनको अपने वीडियो में डालूंगा. और तो इट वाज लवली टॉकिंग टू यू शांतनु, एंड प्लीज बी द वे यू आर, प्लीज कीप मेकिंग अस प्राउड, एंड यस वी विल वर्क रियली सून. थैंक यू, टेक केयर शांतनु. थैंक यू सो मच. थैंक यू, टेक केयर. तो ये थे हमारे शांतनु महेश्वरी, द क्यूट हार्ट थ्रॉप. एंड चलो देखें कौन है. श्यामला मदप्पा, गणेश सर इज एवर ग्रीन. यस आई एम राइट नाउ ब्लैक, एवर ब्लैक. लाड़ी संगीत मेकर, अरे कौन है लाड़ी संगीत मेकर. स्वाति राजवी गुप्ता, देबोलिना सेन गुप्ता, अभिषेक गिरी, प्रशांत जाधव, दीपा भट्ट जी, यू आर एन अमेजिंग पर्सन. यस वो तो मैं हूं. प्रशांत जाधव, आई एम योर फॉलोअर सर. थैंक यू प्रशांत सो मच. मनीषा रावत सर, हमें भी अपने वीडियो में लो, मैं लूंगा. साइमा अख्तर, आर वी गोइंग टू सी यू डांस टुडे. यस यू विल सी मी डांस टुडे. जाने से पहले मैं डांस जरूर करके जाऊंगा. तो हमने बुलाया था हमारे एक बंदे को, उज्जल ज्योति बोरा, और वो आ चुके हैं. सो प्लीज वेलकम. हेलो सर, माइक बंद करना पड़ेगा, स्पीकर बंद करना पड़ेगा, स्पीकर बंद करना पड़ेगा. उज्जल बंद किया. नहीं सुन रहा हूं मैं, अपने आप को सुन रहा हूं. हाँ अभी ठीक. सो उज्जल ज्योति बोरा, हम आपको सिर्फ सोशल मीडिया पे हाय हेलो करते हुए देखते हैं. आज आपको पर्सनली देख लिया. आप कहाँ के रहने वाले उज्जल जी? सर कहाँ के रहने वाले? आई एम फ्रॉम असम सर. असम से हो? अरे असम से हो तो गाना वाना तो गाते होंगे आप. गाना नहीं गाना, थोड़ा बहुत डांस कर लेता हूँ. अरे उज्जल तो डांस हो जाए यार, तुमने हमको डांस करते हुए देखा, ये फेयर नहीं है, तुमको भी करना पड़ेगा. कम ऑन कुछ करके दिखाओ यार उज्जल, कुछ करके दिखाओ. आज तो हो ही जाए, लोग देख ले उज्जल ज्योति बोरा जो आसाम से है वो क्या करते हैं, बताइए कुछ कीजिए ना. आपका आपके गाने में हाँ करो ना, बिंदास क्या है, सब कर रहे हैं आज तो. आ जाओ. सो लेडीज एंड जेंटलमैन, हमारे दोस्तों में से, हमारे लोगों में से, जैसे मैंने प्रॉमिस किया था, आज एक एक को चुन चुन के मैं लूंगा स्क्रीन पर, और डांस करेंगे, गाना गाएंगे, और सब कुछ करेंगे. कम ऑन उज्जल, Let's see it. उज्जल जी सर, कोई लेट्स पार्टी में से ले लें, लेट्स पार्टी का कोई गाना ले लें. आप देख रहे हैं देवेन टीवी लाइव. Yeah,
एक बार मेरी बाहों में आ, तुझको सिखा दूँ है प्यार क्या और क्या है दिल का लगाना। क्या बात है उज्जल, वेरी गुड उज्जल, क्या बात है यार, आप पूरा मेरा पूरा आपने कोरियोग्राफी पूरा याद रखा है, वेरी गुड उज्जल जी सर। और उज्जल आप क्या करते हो, काम करते हो, कॉलेज जाते हो, क्या करते हो? काम मतलब मैंने फिल्म इंडस्ट्री में, आसाम के फिल्म इंडस्ट्री में मैंने काम किया था। अच्छा, क्या किया था? में भी थोड़ा, ओके, एक्टिंग में भी किया है, डांस में भी किया था थोड़ा बहुत, अभी कोई काम नहीं मिला अब तक। अरे मिलेगा उज्जल, आप मेहनत करते रहो, बस अपने आप को पॉलिश करते रहो, अप टू डेट रहो आज के टैलेंट से, डांस करते रहो बिंदास, कोई ना कोई काम हो जाएगा, और कुछ नहीं हुआ तो आप बॉम्बे आ जाओ, आप मेरे साथ काम कीजिए, कोई बात नहीं, एक बार लॉकडाउन खुल जाए आप आ जाओ बिंदास। सो थैंक यू उज्जल फॉर कमिंग, आई विल सी यू सून, ख्याल रखिए लॉकडाउन में, ख्याल रखिए अपना, अपने दोस्तों का, अपने माँ बाप का, फैमिली का, सबका, ठीक है जी सर, थैंक यू, बाय बाय बाय। तो ये थे हमारे एक और कलाकार फ्रॉम टुडेज सेशन, हिमांशु हरिहर परिहर, व्हाट्सअप परी, हूज परी यार, अविनाश पांडे, यूवी सुनीश रेडी, अपकमिंग इवेंट्स, अब तो फिलहाल दुकान खुले तो हम हमारा रेकड़ी लगाएं, वैसे अब तो फिल्म का काम चल रहा है और थोड़ा मेहनत उसमें ज्यादा लगता है, 5 मिनट का नहीं है वो, 2 घंटे का आइटम है तो उसको टाइम लग रहा है। और ये है हमारे अनिल दिवाकर, लुक गुड गुरुजी, अरे अनिल दिवाकर कैसे हो तुम, अनिल दिवाकर हमारे बंदे हैं। सर कैन वी सी विजय बाविस्कर डांसिंग, विजय बाविस्कर है किधर, विजय बाविस्कर दिखाई नहीं दे रहे, वो हमारे एकदम परम डांसर है, वो हमको दिखाई नहीं दे रहे आज। सचिन गोस्वामी प्लीज, हेलो सर, यस सचिन, केदार गुंजकर, आई वॉन्ट टू सिंग सॉन्ग सर प्लीज, What song you want to sing? केदार बताओ, हमारे यहाँ पर rights का problem हो जाएगा, हमको निकाल के फेंक देंगे। सोनम परमार, hello sir, Charlie भरजवाद, sir I want dance with you, Charlie कहाँ रहते हैं आप, आ जाओ अभी डांस करेंगे अपन साथ में। रूबी सुमानता, हाय भाभी जी, how are you, कैसे हैं आप, आएंगे आप स्क्रीन पे तो बताओ, मैं डाल देता हूँ। और रॉबिन कुमार, इट्स माई ड्रीम इफ यू डांस विथ मी सर जी, कविता गणेश पतंग, शिखा संघवी, परवीन दारूवाला, सम ऑफ द पार्टिसिपेंट्स वर नॉट क्लियर, बाय द वे आई एम योर मॉम स्कूल फ्रेंड, हाय परवीन दारूवाला जी, कैसे हैं आप, मैं आपका संदेश मॉम तक पहुंचा दूंगा। सौरभ कश्यप जी, प्लीज सिंग जिंदगी जिंदगी, अभी मैंने गाया 2 मिनट पहले जिंदगी जिंदगी, मैं भाई अब आपको देखना है, क्या मुझे देखता है करते हुए डांस। राजेश सापले, ये नजर का धोखा है या दिल की दिल लगी दूर, अहो चलो ठीक है, ये मेरा गाना है अभी जा का, अभी जा करके बहुत अच्छा लगता है मुझे, ये नजर का धोखा है या दिल लगी दूर मिलते दिख रही। राजीव गुप्ता, रोहित एस डांस, तो हम थोड़े लोगों को आज इनवाइट करेंगे, कौन कौन आना, कौन, कोई कोई डांस करने वाला है खतरनाक, सुरेंद्र राजपूत को नचवाएंगे हम, तो प्लीज सुरेंद्र राजपूत को भेजिए मैसेज, और नंदिनी को भी लाइए आप, हम आपको डांस करते हुए देखना चाहते हैं, तो हम वी आर वेटिंग फॉर यू, प्लीज ज्वाइन अस। स्मिता दलवी, सर ये कॉम्बिनेशन कैसा है आप क्रिएट करते हो, सिंगिंग प्लस डांसिंग, भाई मैं जब पैदा हुआ था तब ये 2 चीज मैं लेके आया था ऊपर से, सो मुझे बहुत पसंद है, माय मॉम यूज्ड टू प्ले द रेडियो बिना का गीत माला, तब हम मोहम्मद रफी साहब, किशोर कुमार साहब, मन्ना डे साहब और ये सब लेजेंड्स को, मुकेश सर, इनको हम सुनते थे और गाना हमारे माइंड में चलता रहता था, और आई थिंक वो एक चीज था कि म्यूजिकल
म्यूजिकल होना का सबसे बड़ा राज, होने का सबसे बड़ा राज ये है कि आप अगर अपने बच्चों को स्टार्टिंग से ही म्यूजिक सुनाते रहो, स्टार्टिंग से उनमें एक फील डाल के रखो, तो म्यूजिकलिटी बस जाती है किसी के माइंड में और वो फिर बहुत अच्छे से म्यूजिक को ले सकता है, ग्रास्प कर सकता है, बीट्स पकड़ सकता है, गा सकता है, हरकतें, मुर्खियां ये सब कर सकता है. ऑफकोर्स किसी किसी को क्लासेस लगेंगे, बट आई थिंक अगर बचपन से ही डालो तो अच्छा. पारुल शर्मा, गणेश, यू आर माय फेवरेट सिंस आई वाज 13. वाह पारुल, आप 13 थे उस समय, मैं 12 साल का था. जस्ट किडिंग. नरमित पवार, भाई आप मेरे फेवरेट हो, थैंक यू नरमित. रुएल दौसन वरिदानी, दीपक सिंह इज माय फेवरेट, प्लीज आस्क हिम टू कम लाइव. वेयर इज दीपक सिंह? दीपक सिंह को बुलाया जाए, दीपक सिंह हमारे कलाकार हैं, उनको प्लीज बुलाया जाए. और कौन है, अंजलि शर्मा, मैं दीवाना, मुझे बहुत पसंद है वो सॉन्ग. थैंक यू अंजलि. एक राज की बात बताऊं, मुझे भी बहुत पसंद है मैं दीवाना. लेट्स पार्टी, हिमांशु कुमार बोल रहे हैं लेट्स पार्टी गा दीजिए. ओके आपके लिए गा देता. शाम डरे दीवाने खेले रोज नया सा खेल, रोज नहीं जहरीली नजरे रोज नया हो मेल. गोरी गोरी बाहों के साए चूले, कोई कह के ये जाए, कोई बोले तोड़ो हदे सारी. हे गोरी गोरी बाहों के साए चूले, कोई कह के ये जाए, कोई बोले तोड़ो हदे सारी. So don't stop this party, let's party, let's party, party, let's party, let's party, party, let's party, let's party all the way. And go, oh, let's party, let's party, party, let's party, let's party, party, let's party, let's party on the way. G's in the house, come on inside, there's a party going on, we're gonna make it, wow. Praveen Kumar, during school, dancing and singing was done simultaneously. In school, farewell, I dance on your song, Main Deewana, and still my best dancing song. Thank you, Praveen ji. Thank you, Robin Kumar. So, Renuka Hegde Sathe ji, Ko Tere Dil Mein from Let's Party album. हाँ, ये इरशाद कामिल साहब ने लिखा है, बहुत बड़े राइटर हैं और ही वॉज काइंड इनफ टू बी अ पार्ट ऑफ माई एल्बम. और इरशाद साहब ने बहुत ब्यूटीफुली लिखा है. हो रहा बेवफा, दे रहा है दगा, दिल हो के मुझसे जुदा, तेरे दिल में रहने लगा, मेरी सुनता नहीं तेरी कहने लगा. दिल हो के मुझसे जुदा, तेरे दिल में रहने लगा. ये हमारे ये कंपोजिशन है हमारे विकास शर्मा का, विकी जो मेरे ग्रुप का एक बंदा है, और विकास शर्मा का कंपोजिशन है ये. केदार गुंजकर, आई वॉन्ट सिंग सॉन्ग प्लीज. भाई आप बोलो तो सही, केदार भाई कौन सा गाना गाएंगे आप? केदार गुंजकर प्लीज बताइए. आनंद परमार, यू आर द ओनली स्टाइलिश कोरियोग्राफर इन बॉलीवुड. थैंक यू आनंद, आपके लिए गिफ्ट भेजूंगा मैं कल. सौरभ कश्यप, नच दे पंजाबी किन्ने सोने लग दे. थैंक यू यार, ये सारे गाने हैं, इनको प्रमोट क्यों नहीं किया मुझे मालूम नहीं, लेकिन दीज आर फ्यू क्लासी और एकदम अलग तरीके का गाना मैंने किया है. एक गाना हैप्पी न्यू ईयर के लिए भी किया, सारे मैनु क्यों शराबी कहंदे ने, आई डोंट नो आपने देखा है कि नहीं, लेकिन दैट वाज आल्सो वन ऑफ द गुड वंस. रैंडल डिसोजा, हेलो नाइस. अरे कहां बात, कहां हो रैंडल, डांस कर रहे हो के शादी शुदा हो गए हो? अभी कुमार, सारी मेरी लाइफ का पहला हो गया ये, ओ जाने जाना मैंने किया था, आई एम सो लकी. थैंक यू. काजल चौधरी, पवघड़ी लवली, थैंक यू. मनीषा भंडारकर, मनीषा जी थैंक यू आपका प्यार सर आंखों पर. हिमांशु व्यास, मुन्ना फ्रॉम लंदन, मेरा सबसे खास दोस्त है लंदन का हिमांशु, और वो पूछ रहा है कि आप लंदन कब आ रहे हो. मैं जल्दी आऊंगा लंदन और आपसे मिलूंगा जरूर.
और हमारे पास आ चुके हैं दीपक सिंह। दीपक सिंह जो है बहुत ही अच्छे कोरियोग्राफर है, मेरे साथ काफी काम कर चुके हैं और आजकल नोट छाप रहे नोट। प्लीज वेलकम दीपक। दीपक ये क्या है, गंजी में कैसा है दीपक? शादी के बाद तू आजकल गंजी में ही घूमता है, क्या है? हाँ नहीं सर, अभी लॉकडाउन है ना तो गंजी में घूमेंगे, कपड़े कुछ नहीं पहनते। सर कैसे हो आप? अच्छा है, मैं अच्छा, आप कैसे हो शादी के बाद? हाउ आर यू डूइंग? सर शादी के बाद हनीमून जाना था, हनीमून नहीं जा पाए तो लॉकडाउन की वजह से अभी घर पे हैं, तो इट्स गुड कि लॉकडाउन हुआ कि हम दोनों और समझ पाए। यस, एक दूसरे को समझ पाए। झगड़ा तो नहीं शुरू हो गया ना भाई? थोड़ा थोड़ा झगड़ा होता है सर, वो हस्बैंड वाइफ में थोड़ा नोक जोक झगड़ा होना चाहिए। तो दीपक जो हमारे हैं वो बहुत ही, अरे कहाँ गए दीपक? गुल, दीपक, दीपक कहाँ गए दीपक? अरे दीपक आए कि नहीं? समीर याग्निक, किशोर दा का हो जाए, ऑल्दो माय इंटरनेट इज डाइंग। समीर क्या है यार तुम ना यार, चलो समीर याग्निक के लिए। वादा करो नहीं छोड़ोगे तुम मेरा साथ, जहां तुम हो वहां मैं भी हूं। वादा करो नहीं छोड़ोगे तुम मेरा साथ, जहां तुम हो वहां मैं भी हूं। प्रिया पल हाय, दीपक यू आर अ गुड कोरियोग्राफर। अरे आगे दीपक आ गया। दीपक, दीपक कहां है यार? क्या परफॉर्म करके दिखा रहे हो दीपक, बताओ कुछ करो यार। मैं सर मैं कहां परफॉर्म करता हूं सर? आपको आपको पता है जब आप कोरियोग्राफी करते थे तो एक एक करके खड़े होके आपको सबको डांस कराते थे, तो मैं पहला खड़ा होता था सर, मैं अंदर जाके रिहर्सल करके आता हूँ, आपको पता है। बट सर जो भी हो, बॉम्बे आया मैं 2006 में एंड इट वॉज वेरी डिफिकल्ट टू ज्वाइन योर कंपनी, एंड बहुत लोग से पूछा कि आपका कंपनी कैसे ज्वाइन करूँ, तो उन्होंने बोला एक ऑडिशन देना चाहिए, तो मैं बहुत डर रहा था पहला एक साल तो, वन एंड हाफ ईयर आई डिडंट एनी ऑडिशन बिकॉज आई वॉज वेरी स्केर्ड ऑफ योर डांसिंग, द डांसिंग स्टाइल जो भी है मुझे नहीं आता था, आई वॉज वेरी कंटेम्प्रेरी जैज और साल्सा डांसर। जब मैंने आपका आपका एक कोरियोग्राफी सीखा था वो हमदम का, जो ऑल तेजस और रजत अमित सब सिखा रहे थे, इट वॉज सो डिफिकल्ट और हम, मुझे याद है तीन लोग थे, थ्री पीपल वर देयर, उसमें से आपको क्या पसंद आया मेरे ऊपर पता नहीं, मैं सेलेक्ट हो गया। देन आई वॉज लाइक अभी तो सीखना ही है, सीखना बनता है, और आपसे मैंने एक्चुअली हिप हॉप क्या है मैंने वो सीखा है, और मुझे अभी भी पता है सर ये ना, ये दिस इज रियली लॉन्ग बैक जब यूट्यूब में सब इतना कुछ हिप हॉप हिप हॉप अभी लोग देख के सीख रहे हैं, तब आपने टटिंग और तब आपने वो छोटे छोटे मूवमेंट्स, म्यूजिक, म्यूजिकलिटी बहुत कुछ तभी आपने किया था, एंड आई एम ग्लैड दैट कि मैं आपके साथ आपकी कंपनी में ज्वाइन किया और मैंने बहुत कुछ सीखा। ज्वाइनिंग योर कंपनी वॉज वेरी बिग थिंग फॉर मी सर, क्योंकि हर डांसर उधर, हर डांसर ब्लॉक के लिए लड़ते थे, ब्लॉक में डांस करने के लिए, और मुझे अभी भी याद है मैं इतना लड़ता था, इतना डांस करता था कि आपने एक बार मुझे ब्लॉक पे डाल दिया और सब खुश हो गए। फेमिना। बट दीपक क्या है ना, जो टैलेंट होता है ना वो कहीं ना कहीं से घूम के और कहीं ना कहीं से आगे आ ही जाता है, और आपने जो रिसेंटली आपने जो परफॉर्म किया था, हमने प्रियंका का एक्ट किया था, आई थिंक जी सिने अवार्ड्स के लिए किया था, और आपने बीच में I want to make love to you पे आपने एक छोटा सा सेगमेंट परफॉर्म किया, ट्रस्ट मी I was sitting in the audience and it was world class, trust me, बहुत कम जन है जो आपके जैसा क्लैरिटी और जो स्मूथनेस है मूवमेंट्स में, when you do the particularly when you do the duet stuff, it is sublime, it is like really really nice. Thank you so much. Good work and मेरी फिल्म में एक गाना जरूर आप करेंगे एज अ कोरियोग्राफर डायरेक्टर। थैंक यू सो मच सर, ये बहुत बड़ी बात है आप बोल दिए। बी रेडी विद डिफरेंट आइडियाज, और याद रखना लोगों को यही याद रह जाता है कि आपने डिफरेंट क्या किया है, सो ऑलवेज स्ट्राइव टू बी एज डिफरेंट एज यू कैन, वर्क ऑन योर आइडियाज। अभी लॉकडाउन है, बहुत सारे आइडियाज पे काम करो, कुछ नया करो, कुछ अलग करो, एंड जस्ट शॉक पीपल विथ योर टैलेंट। थैंक यू सर। सर मुझे एक चीज पूछना है, आप इतने यंग क्यों लग रहे हो सर? डे बाय डे
गेटिंग यंगर एंड यंगर एंड यंगर. क्या है ना, मेरी मम्मी पारसी है, तो यार वो पारसी लोग का एक जीन्स होता है जिसमें थोड़ा लेट हम लोग बुढ़े होते. अगर आप शामक दवर को भी देखो, अगर आप शामक दवर को भी देखो वो 80 साल के हो गए हैं लेकिन अभी भी जवान दिखते हैं. अरे बहुत जवान है शामक, इज रियली रियली गुड एंड टैलेंटेड. बट आप ये अभी छोड़ दो, आप जितना डांस करोगे उतना जवान लगोगे और अंदर से खुश रहने का, बस आदमी यंग दिखेगा. टेक केयर दीपक, आई विल सी यू सून. जैसे ही लॉकडाउन खत्म, थैंक यू सो मच, सी यू सून. ठीक है, ठीक है, बाय बाय. तो श्यामला मदप्पा, वाओ, दीपक इज लकी. यस, आप भी लकी हो. साथ हैं केदार गुंजकर. केदार जी, अरे वाह, केदार कैसे हो? अरे केदार गुंज आते ही बोल जाते. आई लव योर व्हाइट हुड फारूक शर्मा, बाय द वे यू स्टिल हैव दैट जैकेट. ये फारूक के पास बहुत सारे व्हाइट जैकेट हैं. कौन सा वाला? आप पहली बार बोल रहे हो तो वो शायद नहीं है. तो बहुत डिफिकल्ट, बहुत मुश्किल से मिला था ये बुक. तो बहुत से मिला था कैनेडा से, बहुत डिफिकल्ट से मिला. जो भी काम किया है उसका एक अलग ही फ्लेवर है. वेदर इट इज ले गई और यू सी, कुछ एक अलग क्लास लेके आते हैं वो अपने गानों में. स्टाइलिंग वाइलिंग बहुत उनका बहुत फ्रेश रहता है. एंड स्टेज शोज उन्होंने शुरू किया था, स्टेज शोज के वो बेताज बादशाह हैं. आई थिंक ही टॉट अस हाउ टू डू कोरियोग्राफी ऑन स्टेज एंड ही इज वन ऑफ द मोस्ट वर्सेटाइल पर्सन्स दैट वी हैव टुडे. हाँ, केदार गुंजकर कैसे हैं आप? सर आपकी बहुत अच्छा हूँ सर. केदार किधर रहते हो आप? सर आई एम फ्रॉम महाराष्ट्र परभणी. केदार क्या करते हो केदार आप? सर मैं वैसे सिंगिंग वगैरह करता हूँ और मेरी ग्रेजुएशन हुआ है सर, बीएससी हुई है. अरे वाह, तो आप सिंगिंग प्रोफेशनली करते हो कि अभी सीख रहे हो सिंगिंग? सर मैं यूथ फेस्टिवल्स में वगैरह भाग लिया. एसआरटी के यूथ फेस्टिवल आपने रहते, इंद्रधनुष जोनल के जो रहते हैं उसमें मैंने पार्टिसिपेट किया वाला है. ओके, और मुझे प्राइज दिया है सर उसमें. अच्छा, प्राइज दिया है. तो आप बॉम्बे आके फिल्मों के लिए क्यों नहीं गाते हो? सर तो अभी ट्राई करने वाला हूँ लेकिन घर वाले अभी वो कहते हैं कि घर में कोई नहीं है तो देखना पड़ता है सर पूरा. ये बहुत जरूरी है कि यू नो, अगर अपन को ये बहुत बहुत जरूरी है कि घर वालों को जो पसंद हो वो करना बहुत जरूरी है. तो कुछ क्या आप आज क्या गा के सुनाने वाले हमको? सर मैं ये गाना गाने वाला हूँ सर, जितनी दफा. प्लीज गाइए, हम सुन रहे. जितनी दफा देखूं तुम्हें धड़के जोरों से, क्या बात है, ऐसा तो कभी होता नहीं मिलके गैरों से. क्या बात है. जितनी दफा देखूं तुम्हें धड़के जोरों से, ऐसा तो कभी होता नहीं मिलके गैरों से. दूर जाना नहीं तुमको कसम, खुद से ज्यादा तुझे चाहते सनम. सर मेरा स्टैंडअप बहुत लाइक करता हूँ इसका, तो वो गाना प्लीज. दिल में जो भी है तेरा ही तो है, चाहे जो मांग लो रोका किसने है. कत्ल अगर
करना हो करना धीरे से, उफ भी नहीं निकलेगी मेरे होठों से, दूर जाना नहीं तुमको है कसम। थैंक यू सर। क्या बात है यार केदार, वेरी गुड, वेरी वेल, बहुत अच्छा। आप बहुत इस पे ध्यान दीजिए, सिंगिंग पे मेहनत कीजिए और अपना ख्याल रखिए। सर मैं बहुत आपसे सर बहुत मैं इम्प्रेस हूँ सर, क्योंकि आप बहुत सर अच्छा डांस करते हैं सर, सिंगिंग भी आपकी बहुत अच्छी है सर। थैंक यू केदार, आप भी अच्छा गाते हो और प्लीज मेहनत करो और एक दिन आप पहुंचोगे अपने मुकाम पर। जस्ट बिलीव इन योर सेल्फ एंड वर्क हार्ड। ओके थैंक यू सर प्लीज टेक केयर सर, यू आर मेड माय डे सर। थैंक यू केदार, आई लव यू, टेक केयर, बाय बाय सर। तो ये थे हमारे आज के चुनिंदा चार्ली भरद्वाज। और सोनील शेट्टी, हाय गणेश यांच्या उल्लार यान सौके उल्ले ईर यांच्या उल्लार, खूप छान गातोस केदार। येस लीना सोनी, खूप छान गातो केदार। और राष्ट्रपाल वाघमारे, ग्रेट वॉइस, थैंक यू। देबोलीना सेन गुप्ता, सर वन क्वेश्चन टू यू, व्हाट आर द फाइव एलिमेंट्स यू वांट टू सी इन गुड और बैड बेस्ट डांसर? स्मिता दलवी पूछ रही है। ये फाइव एलिमेंट्स के होना जरूरी नहीं है, एज लॉन्ग एज हार्ड वर्किंग हो, सीरियस हो, टाइम पर आना जरूरी होता है एक डांसर को, और मेहनत करता हो, ऑनेस्ट हो, बिकॉज आजकल काम निकालना और निकल जाना बहुत इजी है, बट मेहनत करके डिलीवर करना थोड़ा डिफिकल्ट है। सो यस, और कुछ नहीं, ऑनेस्टी होनी जरूरी है, ऑनेस्टी हो तो वी कैन डू अ लॉट। साक्षी पाटिल सर इज रिप्लाइंग, ये हम किसको देख रहे हैं? आई नो सुनन आंटी, नंदिनी जी कौन है? हेलो सर। हाँ मैं आपको देख नहीं पा रहा हूँ, एक सेकंड सर। ओके एक सेकंड। हेलो सर। हाय नंदिनी, हाउ आर यू? आई एम फाइन, हाउ आर यू सर? आई एम गुड। आपका जो स्पीकर है ना उसका वॉल्यूम बंद करो क्योंकि डबल आ रहा है स्पीकर। ओके सर। वॉल्यूम कम करो। It's okay now. हाँ, it's okay. नंदिनी जी आप कहाँ से हो? Can you hear? I can hear you. आप मुझे सुन सकते हैं? नंदिनी जी, can you hear me? Yeah, now can you? Yeah. अच्छा आप कहाँ से हो? वसई। वसई से हो? ओहो माहिर जी साड़ी। एक बात बताइए, आज आप क्या करने वाले हैं? डांस ऑफ दस बहाने। ओहो प्लीज डू। वाह क्या बात
है नंदिनी, वेरी गुड नंदिनी, थैंक यू सर। आप कौन से स्कूल में जाते हो? कमलेट कॉन्वेंट इंग्लिश हाई स्कूल। पढ़ाई करते हो कि नहीं? इसी की डांस करते हो? करती हूँ पढ़ाई सर। एकदम अच्छे से पढ़ाई करना। योर मॉम इज टीचर? या। तो फिर तो आप फर्स्ट आते होंगे। घर पे ही टीचर है। चलो ठीक है नंदिनी, इट वाज नाइस मीटिंग यू, और आपकी मेहनत, ऑल द बेस्ट टू यू एंड द फैमिली। थैंक यू सर। बाय बाय। बाय बाय। तो वापस आते हैं नरेश जी एंड डब्ल्यू। हेलो सर, बिग फैन ऑफ यू, प्लीज रिप्लाई। यस नरेश जी, कैसे हैं आप? और हम क्या देख रहे हैं? अभि कुमार। तो आज काफी काफी सारे आ गए फटाफट। कार्तिकेय नोनू, साक्षात गुरु जी के दर्शन आज। कार्तिकेय थैंक यू। और प्रिया चोक्षी ठक्कर, हाउ आर यू, लव फ्रॉम ह्यूस्टन। हाय प्रिया फ्रॉम ह्यूस्टन। प्रिया चोक्षी, हम शायद मिल चुके हैं। आई होप एवरीथिंग इज ओके एंड लॉकडाउन में आप लोग सेफ हो। गोपाल वैद्य, 2000 वॉट पे डांस सर प्लीज। गोपाल वैद्य 2000 वॉट्स पे डांस करेंगे तो सोनी टीवी आके मुझसे बहुत पैसे मांगेगी राइट्स में। प्रिया पाल, गणेश सर प्लीज टेल मी यू स्टिल डू रिहर्सल्स ऑफ योर वॉइस। नहीं यार, इतना टाइम नहीं मिलता प्रिया, बट यस यू मस्ट रिहर्स। जैसे आप अपना बॉडी बिल्डिंग करते हो, डांस करते हो, वैसे गले का भी रियाज करना जरूरी है। तो नहीं होता मतलब नहीं हो पाता, लेकिन सून आई विल स्टार्ट अगेन। और रितेश देश, देव सर बचपन में आई यूज्ड टू लुक लाइक यू। अरे बचपन में मार खाने के टाइम में मैं तेरे को बीच में डाल देता था इफ यू लुक लाइक मी, इतना मार खाया मैंने। फाल्गुनी चौधरी, रॉबिन कुमार, पारुल शर्मा, यू आर लुकिंग लाइक अ रैबिट इन व्हाइट हुड ऑफ मेदीवाना। यार रैबिट मतलब अच्छा बोल रहे हो कि बेकार बोल रहे हो? मेरे दो दांत बाहर थे कि मैं क्यूट लग रहा था, तो ऐसा बोलो ना, यू आर लुकिंग लाइक अ नाइस, क्या पप्पी पप्पी बोलो यार, ये रैबिट थोड़ा स्ट्रेसफुल है। और रोहन एस डांस सर, आपका हर गाने पे यूनिक हुक स्टेप्स रहता है। थैंक यू रोहन। वो अलग हुक स्टेप होना जरूरी है, क्योंकि नहीं तो फिर लोग बोलेंगे सेम हुक स्टेप सब गाने में क्यों देते हो। अभि कुमार, इंडिया के सबसे बेस्ट डांस कोरियोग्राफर हो और पूरी कंप्लीट पैकेज हो सर, लव यू। आई लव यू टू अभि कुमार। संजीव बबरला शर्मा बोल रहे, रूपाली फ्रॉम वर्सोवा। हाँ रूपाली जी वर्सोवा, रूपाली जी को लिया जाए हमारे चैट में। ये हमारे सारा भाई की रूपाली गांगुली जी है, और रूपाली जी आप प्लीज आइए मुझसे, आपसे एक मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल कर रहे हैं, मेरे दिलो दिमाग में वो क्वेश्चन गूंजता रहता है। आप प्लीज आइए, रूपाली गांगुली को लिया जाए। कुमार रोशन, मैं दीवाना, तरन्नुम, प्राची पंडित, गणेश जी लाइक योर थॉट्स। थैंक यू प्राची जी, आप प्राची पंडित हो और आपके हस्बैंड है केदार पंडित, और हम रिलेशन में लगते हैं। बाय द वे केदार पंडित बहुत ही टैलेंटेड म्यूजिशियन है, कलाकार है, गाते हैं, शोज करते हैं, और बहुत बड़ी हस्ती है मराठी फिल्म इंडस्ट्री में और हमारे इंडियन फिल्म इंडस्ट्री में भी। और किसी दिन हम केदार जी को भी चाहेंगे हमारे साथ शेयर करें, हमारे साथ स्क्रीन पर आए। और द म्यूजिकैलिटी जो आपने 2006 में ही सिखा दी सबको, वो लोग आज सीरियसली सर, जितने डांस शो है आपको ही जज होना चाहिए। डांस रियलिटी शो का जज होने में प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन उसमें कुछ अगर करने के लिए ना हो, सिर्फ सर्टिफिकेट के तौर पे अगर कुर्सी पे बिठाया जाए तो फिर वो वेस्ट ऑफ टाइम है। ठीक है, पैसे पैसे बन जाते हैं, लेकिन पैसा कमाना ही सब कुछ नहीं है। इफ़ यू कांट कॉन्ट्रीब्यूट टू क्रिएटिविटी देन ठीक है, फिर मतलब वो थोड़ा मेरे लिए बोरिंग है। वैसे काफ़ी लोग हैं जो बैठ के बात कर सकते हैं, बट मैं थोड़ा कुछ कुछ होता है, सीट पे बैठने को होता नहीं, उठना पड़ता है।
दीपाली सर जी वॉइस इज एकोइंग. यस आई नो वो बच्ची का आई थिंक सो स्पीकर ऑन था सो इसके लिए वॉइस एको हो रहा था. मैं दीवाना नेक्स्ट कब पब्लिक डिमांड. कुमार रोशन नेक्स्ट मैं दीवाना नेक्स्ट आएगा. पार्ट टू करेंगे मैं दीवाना का किसी दिन. बाल कृष्ण वेमुला रॉबिन कुमार अब थोड़ा आपका डांस हो जाए तो चलो क्या करेंगे. थैंक यू. माय हाउस इज लुकिंग संदीप हेगड़े थैंक यू. ब्लैक एंड व्हाइट कॉम्बिनेशन यस. तो हम आज का साइन ऑफ करेंगे बाय डूइंग समथिंग लिटिल बिट. ये गाना आपने लोगों ने सुना है कि नहीं मालूम नहीं बट दिस सॉन्ग इज फ्रॉम माय एल्बम एंड इट्स कॉल्ड जरा सुनियो जी. गाने का नाम है जरा सुनियो जी. उसका रैप ऐसा है उसकी स्टोरी ये है कि आप अलग अलग लोगों के स्टाइल में डांस करते थे. कभी माइकल जैक्सन बनते थे कभी किशोर दा के लिए क्या आवाज में गाते थे. बट अब वक्त हो गया है आपको अपने खुद की आवाज में गाने का और खुद का एल्बम करने का. दैट इज द थॉट बिहाइंड जरा सुनियो जी. तो वह ऐसा जाता है दे केम फ्रॉम द ईस्ट दे केम फ्रॉम द वेस्ट बॉय द ब्लू माय माइंड अह गॉड But they blew my mind, cause who was the best? So I began taking them all one by one, soon imitating every son of a gun, bringing and walking the moon, rock like Michael Jackson, boogie woogie the nice to Travolta action. Do you like Kishore Kumar was pretty cool? You should check out my Elvis cut, honey, I know it, pure drool. I the oohs, those, phrase like Ricky, and there never be no classical ragga too tricky. But deep down, I hear a still voice saying, hey, sonny boy, you gotta be making a choice. So don't fake it, you won't make it. You know this habit's gonna break you, so break it. And here we go with Zara Sunio Ji. Kaha? Hey, Ji. You think they're gonna get this? Yeah, we'll make that name. That's how you do. Some fun that is. This is my story. Here it goes. Hey, Ji, power! The kid from the east, the kid from the west. What's going on, my love? Still voice saying, hey, sonny boy, you gotta be making a choice. Don't make it, don't make it. I know this habit's gonna get you, so break it. Sine honge karane mein aur pura ne woh afsaane. Nabi laya hu apne suno ki nahi na sakta. Tu zara suniyo ji, ji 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 suniyo ji, to kya kehti? Nabi apne dil ki ab to karna sakta kisi se kya karna hai duniya? Is raha hai dil mera hoga tu sabse bada. If I wrote you a symphony, you wanna be losing no sleep, trying to be like changing my legs. Cause I provided that illusion for my own sake. Cause I have stuff on my own side that I need to be sure. And though I know I've done something to, I gotta let him go. मुझे कभी तो लिफ्ट करा दे थोड़ी सी तो. I ain't giving you crap. I know I can rap. I got full respect from my brother Eminem. Don't matter if you black or white. Jack or makes you fly. But like I said, I can sing it just like any of them. Said you wanna be starting something. You got to be starting something. I want. So ये था छोटी सी झलक. हम इसका वीडियो बनाने वाले थे लेकिन लोगों ने सीडी नहीं खरीदा. तो गाइस आज के वाणी को विराम देते हैं और आपसे फिर मुलाकात होगी एफबी पे अगले लाइव सेशन में जहां हम बुलाएंगे कोई और खतरनाक कलाकार. सो सी यू सून. टेक केयर. बी सेफ. And remember, I love you. Bye-bye. Bye. आप देख रहे हैं देवेन टीवी लाइव.
Heaven TV Live. आप देख रहे हैं देवेन टीवी लाइव। आप देख रहे हैं देवेन टीवी लाइव।